हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। एक और वीडियो में स्वागत है मेरे चैनल पर टोनड हरिया में। तो गाइस आज हम खेलेंगे नहीं गाइस, टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो होने वाली है। तो गाइस वीडियो को शुरू कर लेते हैं यार एक छोटे से इंट्रो के साथ। सो लेट्स गो गाइस। सो वेलकम बैक आफ्टर इंट्रो गाइस। सो यार चलो वीडियो को स्टार्ट करेंगे गाइस। टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो होगी। तो गाइस पहली टिप्स एंड ट्रिक्स, तो गाइस आज की टिप्स एंड ट्रिक्स गाइस पास 12 के ऊपर। तो गाइस पास 12 से गाइस वन टैप कैसे मारे। तो यार गाइस फर्स्ट पॉइंट गाइस अपना आता है। तो यार फर्स्ट पॉइंट अपना ये है। तो गाइस एम क्या है। तो एम गाइस आपको ये है, जो गाइस आपको जो व्हाइट कलर का जो होता है गाइस, आपको उसको कहाँ रखना है। तो भाई ये इसके पे गाइस आपको बहुत ध्यान देना होगा गाइस। मेन चीज़ आपकी एम ही है गाइस, एम। और गाइस एक और चीज़, एक और पॉइंट है गाइस, वो मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस अगले पॉइंट में बताऊंगा। तो गाइस वो अभी डिस्कस करेंगे हम एम के बारे में। तो एम क्या है, क्या करना है, एम का हमें एम कैसे सेट करना है। तो भाई लोग देख लेते हैं गाइस। अब यहाँ पे देखो गाइस, यहाँ पे देखो मेरा गाइस जो एम है यहाँ पे बंदे से कितना दूर है भाई। इसको आपको बंदे से दूर ही रखना है भाई। वाइट होना चाहिए, रेड नहीं होना चाहिए, तभी गाइस आप ड्रैग मार सकते, मतलब हेडशॉट मार पाओगे। तो गाइस ये देखो ऐसे ही रखना है। अभी देखो एम को आपको कितने दूर रखना है बंदे से। देखो गाइस मेरा एम को देखो कितने दूर है मेरे बंदे से। तो गाइस आपको उतना ही दूर रखना है एम बंदे से। तो गाइस अब चलते हैं अपने सेकंड पॉइंट पे। तो गाइस अभी हमारा सेकंड पॉइंट क्या है गाइस। अभी हमारा सेकंड पॉइंट आता है गाइस यहाँ पे। तो गाइस अभी आपको ड्रैग कैसे करना है। तो आपको ड्रैग कैसे करना है गाइस। आप बोलोगे भाई ड्रैग का क्या है इसमें। तो भाई लोग ड्रैग ही मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है सेकंड। तो भाई लोग ड्रैग से गाइस आप बंदे के हेड पे एम लेके जाओगे। तो भाई लोग तो अभी बात करें चलो ड्रैग कैसे करना है। तो मैं दिखाता हूँ गाइस आपको। देखो गाइस आपको ड्रैग आपको नीचे से ऊपर को ले जाना, रोटेशन ड्रैग करना है गाइस। देखो यहाँ पे क्लिप में जैसे कि मैंने दिखाया गाइस, आपको रोटेशन ड्रैग करना है, आपको ऐसे ही ड्रैग करना है। सो गाइस अभी आपका सेकंड पॉइंट भी क्लियर हो गया। तो भाई आपको ड्रैग किधर करना है, आपको ये पॉइंट भी क्लियर होगा। अब आप बात करते हैं कि आपको भाई आपका थर्ड पॉइंट। तो गाइस चलते हैं अपने थर्ड पॉइंट। तो गाइस आपका थर्ड पॉइंट है गाइस मूवमेंट एंड स्विच, गन स्विच मतलब गाइस। तो गाइस आपको मूवमेंट करनी है गाइस, तेजी से मूवमेंट करनी है और गन स्विच करना है गाइस। जल्दी से एकदम क्विकली गन स्विच करना है, मूवमेंट करना है। तो भाई लोग इसके लिए गाइस आपको थोड़ी प्रैक्टिस चाहिए होगी, मतलब प्रैक्टिस तो हर चीज़ तीनों पॉइंट के लिए चाहिए होगी। बट गाइस इसमें कुछ ज़्यादा नहीं, बट मतलब थोड़ी सी प्रैक्टिस चाहिए होगी। मूवमेंट के लिए गाइस आपको गाइस करेक्टर ले सकते हैं गाइस। आप करेक्टर स्किल आप पे बात कर सकते हैं गाइस। करेक्टर स्किल आप कौन सी ले सकते हैं। एक हो गया गाइस हमारी कैली, और दूसरी गाइस हो गया आपका जोसफ और आलोक। और गाइस एक गाइस याद नहीं आ रहा गाइस मेरे को, बट गाइस आप ये सब ले सकते हैं मूवमेंट स्पीड के लिए गाइस। तो भाई इससे गाइस क्या होगा गाइस, आपकी मूवमेंट स्पीड गाइस तेज होगी, मतलब आपकी जो स्पीड होगी गाइस मतलब स्क्रीन घुमाने की, मतलब आप जल्दी भागोगे, आपकी स्पीड तेज रहेगी। मतलब कैरेक्टर जब आपका रन करेगा तो उस टाइम पे गाइस आपकी स्पीड तेज रहेगी। तो गाइस ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, आपको वो चीज़ तेज रहनी चाहिए। बाकी बंदा जो भी करे भाई, फिर आपको गाइस गन स्विच करना है गाइस। आपको क्या करना है, बंदे को मारते ही गन स्विच करना है गाइस। मतलब आप अगर आप हेड नहीं भी देते हो ना, मतलब आप वन टेप नहीं भी मारते हो ना, तो भी गाइस आपको गन स्विच करना है। गन स्विच करके आपको ऐसा करना है, स्प्रिंट करना है गाइस। हमेशा स्प्रिंट करना है। वैसे जॉयस्टिक का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। जब आप गाइस बंदे को मारने जाते हो तब गाइस आप जॉयस्टिक का यूज़ कर सकते हो, भले करो ना करो उसको आप पे निर्भर है। बट गाइस आपको जब भी गन स्विच करके आपको स्प्रिंट हमेशा करना है गाइस, स्प्रिंट ये करना है। अब यहाँ देखो गाइस, यहाँ पे मैंने गाइस बंदे को मारते गन स्विच करा गाइस। देखो बढ़ते अपनी क्लिप की तरफ देखो। तो गाइस जैसे कि आपने देखा गाइस, मैंने गाइस बंदे को मारते ही गन स्विच कर ली गाइस। आपको ऐसे ही करना है गाइस, बंदे को मारते ही गन स्विच करके आपको स्प्रिंट बटन पे दबा देना भाई। आपको इसकी आदत डालनी है। और गाइस आपका अब गाइस हमारा लास्ट और सबसे आखिरी पॉइंट आता है गाइस। तो गाइस आपको प्रैक्टिस करनी है। अब गाइस प्रैक्टिस से ही गाइस आप अगर
और बंदों को मार पाओगे कि जितना प्रैक्टिस करोगे उतनी जल्दी परफेक्ट होगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी जल्दी ज़्यादा परफेक्ट होगे। मतलब गाइस प्रैक्टिस कर, ट्रेनिंग में घुस कर करो यार, ट्रेनिंग में प्रैक्टिस करो, क्लैश कोड में जाकर प्रैक्टिस करो। बट गाइस रैंक गेम में कभी भी मत करना गाइस, वन टैप तो कभी भी मत ही खेलना भाई। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ वन टैप रैंक गेम में मत खेलना गाइस। तो गाइस यार यही थे गाइस अपने फर्स्ट से लेके फोर्थ पॉइंट गाइस, इसका बस ध्यान रखना भाई। और चलो यार वीडियो को कर लेते हैं एंड, और मिलते हैं गाइस अपने नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए बाय गाइस, अलविदा।